A very warm welcome to all the participants. Am I audible? If yes, please put it in the chat box. Okay, thank you so much. And a very warm welcome to our faculty for today and to all the participants. We have with us a very eminent faculty, Ms. Pooja Khute, who is the activist and a lawyer and an advocate. So we are very thankful to Ms. Pooja, Advocate Pooja Khute, for accepting our invitation for conducting this webinar on women's rights and laws. It is a very interesting topic where each and every of our every employee would like to get updated. And as we all know that there is a lot of initiatives which have been undertaken for the upliftment of women in general and also the women employees. And RCF is no less, because there are a lot of initiatives which RCF has undertaken for women empowerment. And for women empowerment activities, we are very fortunate that RCF, and we are very fortunate that in RCF, we have our senior members, and they are the our women employees. And everybody is aware of it, that we have with us our Nazat Sheikh Madam, who is our ED Finance. Then we have Annie Joseph, our Chief General Manager Commercial, Dr. Vinita Rao, GM Medical, and Sunita Shukla Madam, GM HR. We are very fortunate that we have got very good role models to look forward to in the organization. And we are very fortunate that today we have with us our GM HR, Sunita Shukla Madam, who will extend her best wishes and guide the participants for a few minutes, because we would not like to take our Advocate Khute's time. So I would request Sunita Shukla Madam, and I would like to thank her that within a very short time she accepted our request and was ready to address our participants. Madam, please. Good morning, friends. I will request. Yeah. Good morning, everybody, once again. It's indeed a matter of great pleasure and honor. So I thank Rupali for allowing me to address everybody before the session begins. I won't take long. I just have to say a few things. With COVID-19 coming on all of us in the world, life has become much more valuable than what it was before. Now, knowing this, we must also make our life complete, and we must also make our life enriched and full. For this, women have always taken extra efforts, worked extra hard to be comfortable and make our family members comfortable at home and office members comfortable at work. There is no denying it. But at the same time, for our own enrichment and for our own fulfillment, these relevant topics which have come in the circular are of great interest. I request all, not just women, all employees to take advantage of this so that we have a better life ahead of us. Thank you again. Thank you, Sunita ma'am, for a very sweet and short in kind of advice to all the women employees and all the participants who are viewing this program. It has been very apt that during this crisis situation, how do we handle and how do we manage and at the same time perform and be an asset to the organization. Thank you so much. So moving further, we have a very interesting session on understanding or making aware ourselves about the women rights and laws which are applicable. Many a times we are aware, but you know what happens is when it comes from an advocate, it is much more apt and much more important. So today we have a very eminent revised and final negotiation rates. I would request all the other participants to kindly mute your audio so that only the faculty can be audible. So before final negotiation rates. Before I invite the faculty, I would just like to give a small introduction about her. She is Advocate Pooja Khute, an activist and a lawyer working in the field of violence against women, children, and transgender.
She's presently Juvenile Justice Board member, which deals with children in conflict with law under 18. Member under the POSH Act for Women and Child Ministry, Railways, Companies and Corporates Educational Institute. She's a member of Manodharya Scheme with the Honorable Session Court Principal Judge to give economic and emotional relief to victims of crime, that is rape, acid attack, etc. She's conducted training with the police, Maharashtra State Women Commission, educational institutes, banks and various stakeholders. She's an ex-United Nations Development Programme consultant, and she's worked on different issues like transgender, and she's a practicing lawyer. So very fortunate that we have with us a very eminent faculty. Ma'am, there are a lot of initiatives that RCF also has undertaken for the empowerment of our women employees. However, I would not get into that, so because we need to have the utmost time and utmost inputs from your end. So once again, a very warm welcome to address our women employees and whoever are participating. This training or this webinar has been extended to the family members also of our employees, because this is a basic understanding which each and every woman need to have. So thank you, and over to you, Pooja Madam. Thank you so much for inviting me. Am I audible? Yes. Yeah. So it's a privilege to be with RCF today. Okay, and addressing all the women and all employees and their family members. I was asked to take this forward in the Hindi or Marathi, so I'll continue with that. So, namaskar, aur aaj hum sab log surakshit hai, isliye ki humne bahut khabardari li hogi aur hum log lucky bhi hain. Lekin jab hum mahilaon ki suraksha ke bare mein baat karte hain, बच्चों की सुरक्षा के बारे में बात करते हैं, तो हमारे जहन में आता है कि हमारे अधिकार क्या हैं, और अधिकार की जब हम बात करते हैं तो उसके लिए हम लॉ क्या है ये मानते हैं. जब भी कोई केस होती है, जैसे कि निर्भया की केस हुई दिल्ली में, कोई भी केस, शक्ति मिल का केस हुआ इधर, तो हम लोग मांगते हैं कि नया हमको कोई कानून दे. जो कानून है वो ठीक नहीं चल रहा है, हम ऐसे कहते हैं, और हमें नया कानून है. तो हर सबकी डिमांड यही होती है आखिर में कि हमें अच्छा कानून बनना चाहिए. लेकिन जब कानून बन जाता है तो ये बहुत ही हमारा ये आदत है कि हम कोई नहीं देखते कि इस कानून के अंतर्गत क्या है और कोर्ट में क्या चल रहा है. ये कानून कोर्ट के अंदर चलता है कि काम की जगह पे होता है, ये अधिकार हम मालूम करना भूल जाते हैं. हमें अक्सर मालूम है कि किस कौन सी ट्रेन कब कितने टाइम पे जाती है, कौन सा उबर कैसे, मतलब जो भी है, मॉल्स कहाँ है, लेकिन हम ये जानते नहीं कि पुलिस स्टेशन हमारे ज्यूरिसडिक्शन में से कौन सा है या हमारे यहाँ कौन सा कोर्ट है. तो हमें ये सब भी जानकारी महिलाओं के लिए बहुत जरूरी है. हम लोग गूगल पे भी बहुत डिपेंड है, लेकिन गूगल आपको ये नहीं, आपके यहाँ का जो पुलिस स्टेशन है इतना हमको मालूम चाहिए कि हमें कुछ हुआ है तो हम किस पुलिस स्टेशन में जाना चाहिए. अधिकार, हम लोग पासपोर्ट के लिए अधिकार जाते हैं, लेकिन ये सिंपल जानकारी भी हमें रखना बहुत जरूरी है. तो जब हम महिलाओं के अधिकार और कायदों के बारे में बात करते हैं तो सबसे आता है कि सबसे कहां से आते हैं ये महिलाओं के अधिकार और कायदे. एम आई ऑडिएबल नो? सो ये अधिकार और कायदे हमें कहां से मिलते हैं? तो सबसे बड़ी जो किताब है, जो डॉक्यूमेंट है, वो है संविधान, कॉन्स्टिट्यूशन. कोई भी अधिकार, कोई भी कायदा वहीं से आता है. आर्टिकल 15(3) में प्रोविजन है कि स्पेशल प्रोविजन फॉर वुमेन एंड चिल्ड्रन, महिला और बालकों के लिए. बालक हमारे इधर, मतलब चाइल्ड इज बिलो 18 इन आर कंट्री, एनी बॉय और गर्ल बिलो 18 इज अ चाइल्ड. और महिला एंड वुमेन एंड चाइल्ड स्पेशल प्रोविजन फॉर वुमेन एंड चिल्ड्रन, देयरफॉर वी हैव सो मेनी एक्ट्स एंड लॉज फॉर वुमेन एंड चिल्ड्रन एंड सो मेनी स्कीम्स ऑल्सो. सो इवन whatever issues, there are many issues like dowry issue, दहेज का issue है, दे बलात्कार जैसी जो घटनाएं होती है उनका issue है, फिर अपना termination of pregnancy का issue है, काम की जगह में जो जो rights होते हैं उनका issue है. इन सब पे हमको कायदे हैं, कानून हैं, लेकिन हमें practical जानकारी नहीं है कि इसके लिए करना क्या है. तो मैं आज एक कोशिश करती हूँ कि आप लोगों के लिए जो प्रैक्टिकल जानकारी आपको दूं, क्योंकि मैं 22-23 साल हो गए मुझे इस फील्ड में. तो हमें जब कुछ हो जाता है, जैसे हमारा फोन गुम हो गया या फोन किसने चुरा, हमारे पास जो सिस्टम हमको आज मालूम हुआ है, पुलिस स्टेशन मालूम है कि हम लोग पुलिस के पास जा सकते हैं,
हमको ये मालूम है कि फला फला कोई अधिकारी है या फिर कोई रिलीजियस प्लेस है जिनके अधिकार देती है या फिर कोई पॉलिटिकल पार्टी है, ये सब मालूम है, लेकिन हम कम लोग जानते हैं कि हमारे लिए एक महिला आयोग भी है, महाराष्ट्र स्टेट वुमेन कमीशन भी है, जहां हमें कोई भी प्रॉब्लम आए तो हमें ऑनलाइन या उनको कॉल भी हम लोग दे सकते हैं। अगर आज ये इंटरएक्टिव सेशन होता तो मैं आपको कितने लोगों को मालूम होता ये पूछती, तो बहुत कम लोगों को मालूम है कि महिला आयोग जैसा कोई बांद्रा में है जो महाराष्ट्र के लिए काम करता है, और दिल्ली में है जो नेशन की तरफ कार्य करता है। यहाँ हम हमारी समस्या ईमेल द्वारा या हेल्पलाइन से, जिसका हमें गूगल पे पूरा मिल जाएगा। फिर हमारे पास महिला और बाल मंत्रालय है, उनकी अपने अपने डिस्ट्रिक्ट ऑफिस है, जैसे मुंबई डिस्ट्रिक्ट में जहाँ चेंबूर है वहां है, मुंबई सब अर्बन में, मुंबई डिस्ट्रिक्ट में वर्ली है वहां है, तो हमें अगर वहां संरक्षण अधिकारी बैठे हैं ये भी हमें मालूम नहीं, उनका भी हमें नेट पे सब मिल जाएगा, या जब पुलिस स्टेशन में आप इनके बारे में मालूम करोगे तो भी आपको मिल जाएगा। तो ये यंत्रणा भी जो सिस्टम है उसको जानना भी बहुत जरूरी है, उनका हमारे पास नंबर रखना भी जरूरी है, कौन सा नंबर कब काम आ जाए ये हमें पता नहीं है। तो ये तो ही हमें सिस्टम्स के बारे में, इसके बारे में आप जब सवाल पूछेंगे तो जो सिस्टम है तो मैं आपको बताऊंगी बाद में इन्फॉर्मेशन। लेकिन अभी हम चलते हैं कि लॉकडाउन पीरियड है और लॉकडाउन में हमेशा ये हो रहा है कि डोमेस्टिक वायलेंस बढ़ गया है। एक स्टैटिस्टिक्स आया है, क्योंकि मैं यहाँ मुंबई डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की कमेटी में हूँ, वहाँ स्टैटिस्टिक्स रीड किया गया और बोला गया कि ऐसा बोला जा रहा है कि वायलेंस इंक्रीज हो गया है। तो अभी महिलाओं के जब हम कायदे के बारे में बात करते हैं तो हमें सुरक्षा कहाँ चाहिए? पहली सुरक्षा हमें घर में चाहिए। अगर हम घर में सुरक्षित नहीं है, अब घर में असर्टिव नहीं है, तो हम बाकी जगहों के कैसे सुरक्षित? सो घर में ही सुरक्षा का एक हमारा महत्व है। दूसरा, सोसाइटी में हमको सुरक्षित चाहिए। जब हम ट्रैवल कर रहे हैं, वर्क प्लेस पे जा रहे हैं, हम बाकी चीजों कर रहे हैं, तो हम समाज में भी सुरक्षित चाहिए। तीसरा प्लेस है हमारा वर्क प्लेस। अगर हमारा वर्क प्लेस सुरक्षित नहीं है तो हम लोग बहुत सी औरतें, पहले तो काफी ओनली 0.1% और सम परसेंट ओनली ऑफ वुमेन, एग्जैक्टली नाउ आई डोंट नो द स्टैटिस, आर वर्किंग एंड इन इकोनॉमी दे आर कॉन्ट्रीब्यूटिंग ओनली 3%। सो वी नीड समथिंग, वर्क प्लेस पे भी हमें सुरक्षा चाहिए। तो सबसे बड़ा है कि हमने अभी काफी लड़कियां आगे आ रही है, पढ़ाई कर रही है, दे आर रीचिंग हायर पोजिशन, बट आर दे सेफ? सेफ एंड सिक्योर एजुकेशन इज ऑल्सो मस्ट फॉर वुमेन नाउअडेज। सेफ एंड सिक्योर होम इज मस्ट, सेफ एंड सिक्योर सोसाइटी इज मस्ट, एंड सेफ एंड सिक्योर वर्क प्लेस इज मस्ट। एंड अकॉर्डिंग टू दिस पॉइंट, ऐसे पॉइंट की तरह मैं आपको कानून की जानकारी देना चाहूंगी। तो सबसे पहले हम चलते हैं कि ये कानून हमें कहाँ से, जैसे हमने 1979 में आपको मैं केस लॉ बताती हूँ, कैसे हमको अलग अलग कानून अलग अलग जगह अलग अलग केसेस में तो मिले हैं, और ओवरऑल भी मैं आपसे बात करूंगी। तो 1979 का मैं आपको एक केस लॉ बताती हूँ, तुकाराम वर्सेस स्टेट ऑफ महाराष्ट्र। तो ये जो केस लॉ हुआ था, इसने काफी रेप लॉज में बदलाव लाया है। ये केस कौन सा था, मथुरा कौन थी, तो बहुत काफी लोगों को ये मालूम भी होगा, लेकिन मथुरा वॉज 16 ईयर्स ओल्ड गर्ल, एक घर में काम करने वाली महिला थी। जहां वो काम करती थी उस मालकिन के कोई रिश्तेदार के साथ वो भाग गई, तो उस मालकिन ने और मथुरा के भाई ने उसको पुलिस स्टेशन में कंप्लेन की। मथुरा को पुलिस स्टेशन में लाया गया, तो चंद्रपुर जिले की बात है, ये महाराष्ट्र की बात है। तो जब लाया गया तो रात का समय था, और रात का समय था, मथुरा को अंदर बुलाया, इन्वेस्टिगेशन के लिए बुलाया गया। जब मथुरा वो अंदर गई तो फिर दो पुलिस ऑफिसर गणपत और तुकाराम ने उस पर लैंगिक अत्याचार किया। गणपत ने उस पर रेप किया और तुकाराम जो अल्कोहल में था उसको मोलेस्टेशन किया। अभी मथुरा जब बाहर आई तो उसने बोला कि मुझ पे रेप हुआ है। इसमें जो गांव वाले थे उन्होंने उस पर विश्वास किया। बहुत से बार हमने देखा है जब लड़कियां बोलती है कि फला फला मुझे ऐसा हुआ है, तो काफी बार उन पे विश्वास नहीं किया जाता है, क्योंकि मैं मनोधैर्य स्कीम के साथ काम करती हूँ, जहाँ एसिड अटैक और रेप विक्टिम और पॉक्सो जो कायदे के बारे में भी मैं बनाने वाली, वो आती है तो वो काफी बार वो बोलती है कि मेरी, जब मैंने मेरी माँ को बोला या मेरे रिश्तेदारों को बोला तो उन्होंने कभी विश्वास ही नहीं किया कि ऐसा भी मेरे साथ हो सकता है, क्योंकि मैं चिल्लाई नहीं, मैंने कुछ बोला नहीं, मैं आवाज नहीं निकाल सकी जब मेरे पे ऐसा हो रहा था,
क्योंकि ज्यादातर हम केसेस देखते हैं जैसे मूवीज में बताते हैं कि बहुत चिल्लम चिल्ली होती है, लड़कियां चिल्लाती है, कपड़े फटते हैं, लेकिन ज्यादातर केस में आप देखोगे तो लड़की चिल्ला ही नहीं पाती है, क्योंकि हम लड़कियों को बच्चों को बताया ही नहीं है पहले से कि चिल्लाना कैसा है और चिल्लाया जा सकता है, हमेशा शांत रहो, तो एकदम अचानक से बोला जाए चिल्लाओ तो कैसे चिल्लाएंगे। ये बहुत बड़ी हमारी सोसाइटी में हम जब कुछ होता है तो मानते हैं लॉज हो, लेकिन लॉज का अपना एक तरीका होता है कि वो उसने एक्शन क्या हुआ, उसके मेडिकल रिपोर्ट क्या आया, जबकि मेडिकल रिपोर्ट नहीं लाता है क्योंकि पैसिव सबमिशन ऑफ बॉडी रहता है बहुत बार। तो एनीवे मथुरा ने जब बोला कि मेरे साथ ऐसा हुआ है तो गांव वालों ने उसको विश्वास किया, एफआईआर नहीं हुआ, हो रहा था तो उन्होंने पुलिस पे दबाव लाया, एफआईआर हुआ और उसके बाद केस कोर्ट में गया। तो पहली बार जब सेशन कोर्ट में केस गया तो कोर्ट ने बोला कि मथुरा झूठी है, क्योंकि उसके बॉडी में कोई, ये 1979 तब की बात है कि उसके पास कोई इंजुरीज नहीं है उसके बॉडी पे, तो और उसने कोई चिल्लाया नहीं तो वो झूठी है, उसके खिलाफ गया। तो स्टेट ने उसको चैलेंज किया, तो हाईकोर्ट ने जब केस गया तो हाईकोर्ट ने कहा कि जो पैसिव सबमिशन मतलब शांतिपूर्वक जब अगर हम बोले तो उसको भी रेप कहा जा सकता है, क्योंकि एक औरत एक कंडीशन में चिल्ला नहीं सकती है, तो उसको उसने रेप किया, उनको कन्विक्शन हुआ। लेकिन मामला फिर सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम ने कहा कि शांतिपूर्वक अगर आप बोल रहे हैं उसका संभोग हुआ है और जबरदस्ती हुआ है शांतिपूर्वक संभोग, तो पैसिव सबमिशन इज नॉट प्रूव, देर आर नो बॉडीली इंजुरीज एंड हर कैरेक्टर असैसिनेशन सिंस शी हैड अ बॉयफ्रेंड केस वेंट अगेंस्ट हर। Now there were huge activism on these cases and we got first time we got lot of changes in 1979 mein rape laws mein hame mila, bahut kafi badlav hue us waqt, aur custodial rape agar kisi custody mein koi aati hai aurat to agar wo consent bhi to usko na consent mana gaya, uska character assassination is pe bhi bahut sare kanun mein badlav aaya, lekin fir bhi kafi aisi cheeze thi jo reh gayi। To jaise abhi ye Nirbhaya ka jab केस आया 2000 तो तब हमें एक तीन नए कानून मिले जिस कानून के बारे में आपको जानना बहुत जरूरी है। वो तीन नए कानून हैं, एक कानून पहला मिला हमको पॉक्सो कायदा, पॉक्सो मतलब प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन फ्रॉम सेक्सुअल ऑफेंस एक्ट। ये जो है पहले हमारे इसमें 18 साल के नीचे जो लड़का या लड़की अगर उनपे कोई रेप होता है, बलात्कार होता है, मोलेस्टेशन, उसको हम सेक्सुअल असॉल्ट कहते हैं। 18 साल के पहले हम रेप नहीं बोलते, उसको अभी सेक्सुअल असॉल्ट बोलते हैं। तो उनको अगर कुछ होता है तो उसका इसमें प्रावधान दिया गया, पुलिस को उसके घर में जाकर एफआईआर करना चाहिए, सारे गणवेश में जाना चाहिए, उन्होंने यूनिफॉर्म नहीं पहननी चाहिए और अकॉर्डिंग स्टेटमेंट डिपोजिशन इन हर कोर्ट, बहुत से बदलाव उस कायदे में और ये कायदा बहुत अच्छी तरह से चल रहा है। तो ये पॉक्सो कायदा बोला जाता है, मैं आपकी मालूमात के लिए ये सब बात बोल रही हूँ। दूसरा हमको जो कायदा मिला जैसे कि पहले था कि 354 ABCD, मतलब कि अगर कोई किसी का पीछा करता है, जैसे पहले पिक्चर्स उसमें बताते थे राज कपूर किसी हीरोइन के पीछे गाना बोलते हुए चला है, देवानंद चले हैं अपना गाना बोलते हुए, लेकिन अभी इसको स्टॉकिंग इसको 354 में लाया गया। तो 354 किसी का, हम किसी का भी किसी महिला का अगर इनकार हो तो हम उसका फोटो नहीं ले सकते हैं, इसको भी उसको भी 354 में लाया गया। सेक्सुअल हरासमेंट, लैंगिक छड़ हम लोग बोलेंगे, तो ये सब लाए गए। फिर हमारे पास एसिड अटैक के नहीं थे तो 326 AB वो लाया गया, और पुलिस स्टेशन अगर रिफ्यूज करता है 166A और 166B, हॉस्पिटल अगर ट्रीटमेंट नहीं दे, हॉस्पिटल्स का काम अभी हो गया कि पहले आप ट्रीटमेंट दो फिर उसको पीस ऑफ एविडेंस करो, तो ये भी बहुत सारे बदलाव क्रिमिनल कायदे में लाए गए हैं। तो इस तरह से, और तीसरा जो कायदा हमें मिला है सेक्शन हरेसमेंट एट वर्क प्लेस, काम की जगह लैंगिक छड़, कामाचा ठिकाणी लैंगिक छड़, ये तीसरा हमको उस वक्त अभी ये उस ईयर में हमको मिला। तो इतने कायदे हमको मिले हैं, तो अगर हम लोग एक देखें डिवीजन कैसा होता है कायदा का, जैसे लॉज का, कि दीवानी और फौजदार, मतलब बड़े बड़े ब्रॉड टर्म्स में बोलू आपको सिंपल लैंग्वेज में, तो सिविल लॉज होते हैं जो दीवानी कायदे, और क्रिमिनल लॉज होते हैं जो फौजदारी कायदे। क्रिमिनल लॉज चलते हैं पुलिस स्टेशन से, पुलिस का एफआईआर करना है आपको, फिर आपको वो कोर्ट में चलेंगे, आपको विटनेस प्रूफ करना पड़ेगा और उसके बाद उसका वर्डिक्ट आएगा वेदर वो एक्विटल होता है, उसको सजा होती है नहीं। तो क्रिमिनल कायदे हमेशा चलते हैं सजा होती है नहीं, और वो कोर्ट से पुलिस स्टेशन से चलते हैं। सिविल कायदे कैसे होते हैं, जैसे प्रॉपर्टी लॉ है, हमारे सारे मैरिज लॉज है,
डिवोर्स लॉज है जो है वो, और ये सब चलते हैं सिविल लॉज है। इसमें हम लोग डायरेक्ट किसी वकील द्वारा या अपने आप या किसी को संस्था द्वारा हम केस डाल सकते हैं, लेकिन हमें 2005 में प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन फ्रॉम डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट मिला, घरेलू हिंसाचार से पीड़ित महिलाओं को संरक्षण का कायदा। अभी हमारे पास तो पुलिस स्टेशन में जाने की पूरी सुविधा थी अगर हम पे कोई असॉल्ट होता है, फिर भी हमें ये कानून क्यों लाना पड़ा 2005। तो अगर अभी मैं इंटरएक्टिव सेशन है तो पूछूं तो बहुत से लोगों का ये कहना होगा, अगर मैं आपको पूछूं कि बाबा आपका मोबाइल फोन खो गया है तो क्या आप पुलिस स्टेशन में उसकी रिपोर्ट लिखवाना चाहेंगे, तो बहुत से लोग बोलेंगे हाँ, या काफी काफी कम लोग बोलेंगे हाँ, और बहुत से लोग नहीं बोलेंगे। और अगर उनकी लड़की अभी आ रहा है, वॉइस इज नॉट क्लियर, नाउ इट इज क्लियर, हेलो मैम, इज माय वॉइस क्लियर? नो, देयर इज सम डिस्टरबेंस, लेट अस क्लियर। हेलो, इज माय वॉइस क्लियर नाउ? यस, इट्स ओके नाउ। ओके, yes sir, you are very well audible and your voice is very clear. Okay. So if I ask everybody ki when you lose the mobile is the complete lifeline nowadays, and if you lose your mobile, okay, thank you so much. Okay, so many of them say if my daughter loses it, I will tell her to go with somebody. And we are talking about a Mumbai scenario. This is a Mumbai scenario, and they will say no, sir, no. लेकिन मैंने पुलिस के साथ काफी ट्रेनिंग लिए हैं, बेस्ट प्रैक्टिसेस है पुलिस के पास, बट अननोन फियर है, एडवर्स एक्सपीरियंसेस भी है। बट मैं हमेशा चाहूंगी कि अगर कुछ होता है तो पुलिस कंप्लेंट जरूर करें। इस अभी इस कोविड में भी अगर आप ऑनलाइन भी ईमेल कंप्लेंट कर सकते हैं अभी, और आपने वो कंप्लेंट करनी चाहिए, ये बात एक बात है जिसको आपने ध्यान में रखना चाहिए क्योंकि मिसयूज हो सकता है फोन का। एनीवे, तो ये जो कंप्लेंट था और स्टेटिस्टिक्स बता रहा था कि महिलाओं को जब डोमेस्टिक वायलेंस होता है, घरेलू हिंसाचार होता है, तो उनको कुछ राहत चाहिए, उन्हें वो पति को या जो भाई है उसके खिलाफ उनको अरेस्ट नहीं चाहिए, उनको चाहिए कि उनको उसका संरक्षण मिले, उसको प्रोटेक्शन मिले, उनका घर नहीं है तो घर मिले, अगर मेंटेनेंस नहीं है, आर्थिक कोई परेशानी है तो वो परेशानी दूर हो, उनको अरेस्ट नॉट अरेस्ट ये भी नहीं चाहिए। तो हमको 2005 में ऐसा कानून मिला है जो क्वाजाई क्रिमिनल बोलेंगे हम उसको, जो सिविल भी है और क्रिमिनल भी है। कैसे, मैं आपको बताऊंगी, इसके लिए मैं थोड़ा इसमें ज्यादा बताऊंगी क्योंकि डोमेस्टिक वायलेंस कोविड में काफी इंक्रीज हो गया है, तो इसमें थोड़ा सा मैं एलोबरेट करूंगी, मैं इसमें एक प्रैक्टिस भी करती हूँ। तो प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन फ्रॉम डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में कौन केस डाल सकता है, हु कैन फाइल? सो एनी वुमेन, कोई भी महिला, वो मैरिड हो अनमैरिड हो कोई सवाल नहीं, वो चाइल्ड भी हो, 18 के नीचे की हो, इवन अ चाइल्ड, अ बॉय बिलो 18 ऑल्सो कैन फाइल। ओके, सो इसमें वो लोग फाइल कर सकते, कब फाइल कर सकते हैं? वेन दे आर अ विक्टिम ऑफ डोमेस्टिक वायलेंस। वॉट डू यू मीन बाय डोमेस्टिक वायलेंस देन? डोमेस्टिक वायलेंस का मतलब ये नहीं है कि ओनली फिजिकल वायलेंस, कोई शारीरिक, कोई आपको ये मार रहा है, मारपीट कर रहा है, ये ओनली डोमेस्टिक वायलेंस नहीं है, तो शाब्दिक हिंसाचार भी है। जैसे आपको कोई दहेज के लिए बहुत बहुत बार गालियां दे रहा है, या आप जैसे दिखते हो उस पर कोई गालियां दे रहा है मैं इसमें, या आपको कहा जा रहा है कि आप क्या ब्लैक, जो बोलते हैं कि आपके कारण घर में कुछ क्या ब्लैक मैजिक जैसा होता है, आप इसके लिए लकी नहीं है, उसके लिए आपके लिए बहुत गालियां हो रही है, इसको भी आप शाब्दिक हिंसाचार कहेंगे। फिर ये लैंगिक हिंसाचार, सेक्सुअल वायलेंस आप पे हो रहा है, जबरदस्ती हो रही है, तो भी आप इसमें केस डाल सकते हो। और तीसरा मतलब इकोनॉमिक वायलेंस, अगर आपको खर्चा पानी नहीं दे रहे हैं, या आप फिजिकली चैलेंज है, आपके नाम का घर है आपको निकाला जा रहा है, या आपके नाम का घर नहीं है फिर भी आपको निकाला जा रहा है, तो ये सब बातों के लिए, सो फिजिकल वायलेंस, सेक्सुअल वायलेंस, इकोनॉमिक वायलेंस एंड वर्बल वायलेंस, ये सब वायलेंस होते हैं डोमेस्टिक वायलेंस। इवन आपका कोई स्त्रीधन ले लिया हो,
आपकी ज्वेलरी ले लिया, आपका सारा वो जो सैलरी आपके हमेशा आती है लेकिन आपको खर्चा करने के लिए कुछ नहीं मिलता है, वो सब सैलरी अपने पास रखते हैं, तो ये भी एक टाइप का वायलेंस हुआ। मेरे पास ऐसे भी केसेस थी, लड़कियों ने अप्रोच किया कि उनको आगे की पढ़ाई करनी है बट पेरेंट्स आर नॉट अलाउइंग, शादी कर लो और जबरदस्ती हो रही है। सो इस टाइप का भी वायलेंस कैन कम अंडर डोमेस्टिक वायलेंस। सो जो चार दीवार, लेकिन किसके खिलाफ डाल सकते हो दिस वायलेंस? जिसके साथ आपका शेयर हाउस होल्ड है, आपका घर घुटी नाते संबंध, मतलब डोमेस्टिक रिलेशन है, जिसके साथ आप उस घर में सामूहिक घर में आप उनके साथ रह रहे हो। ऐसा नहीं आप वो हमेशा, अगर सास ससुर दिल्ली में रहे और हमेशा आप मुंबई में रहे फिर भी आप उनके खिलाफ डोमेस्टिक वायलेंस डाल सकते हो। हाँ, आप 498 अनदर कायदा डाल सकते हो, लेकिन अगर आप उनके साथ एक साथ रहते हो और वो हिंसा कर रहे हैं तो आप डाल सकते हो। मतलब सीधी सी बात है, एक बहू अगर एक शादीशुदा महिला है तो कोई भी जिसके साथ वो रह रही है उनके किसी के खिलाफ भी वो डाल सकते हैं। एक माँ अपने बेटे के खिलाफ जा सकती है, एक ननंद अपने भाई के खिलाफ और उसकी भाभी के खिलाफ डाल सकती है। अभी एक कोई केस लॉ आया है कि ससुर सास भी अपने बहू के खिलाफ भी डाल सकती है, लेकिन आपको वायलेंस प्रूफ करना पड़ेगा कि ये वायलेंस है। तो वायलेंस कैसे प्रूफ होता है? अगर मुझ पे कुछ होता है तो मुझे कुछ नॉन कॉग्निजेबल एक कंप्लेंट लिखनी चाहिए पुलिस। अभी मुझे नहीं करना है केस, लेकिन मुझ पे ये वायलेंस हुआ है, सपोज ये केस मैं 20 साल भी करूं तो मुझे पुलिस स्टेशन में जाके बताना है कि मेरे साथ ये हुआ है, या फिर ऑनलाइन आपको किसी से ईमेल के द्वारा बताना है। आप ऐसे नहीं बोल सकते 20 साल बाद कि 20 साल पहले मुझ पे ये हुआ था, लेकिन आपके पास प्रूफ क्या है फिर? तो आपको अगर अभी केस नहीं डालना तो ठीक है, लेकिन आपको किसी को बताना है ये बात, आपके माता पिता को बताना है, अपने भाई को बताना है जिसका आप बता सकते, या फिर आपको, क्योंकि ईमेल भी एक प्रूफ होता है। और अगर आप पुलिस स्टेशन में सबसे ज्यादा नॉन कॉम्प्लिकेशन एनसी बोलते हैं, एक सीधे एनसी भी फाइल कर सकते हो कि फला फला मुझे बहुत तकलीफ देता है या मुझे दहेज लाने के लिए हमेशा गलत शब्द का इस्तेमाल करता है, तो ये आपको एनसी करनी ही चाहिए। अभी तो ऑनलाइन भी मुंबई जैसे शहर में होती है, बाकी के डिस्ट्रिक्ट में अभी वो सुविधा होना जरूरी है, लेकिन आपको देखना पड़ेगा प्रैक्टिकली वेदर इट इज देयर और नॉट। लेकिन आप ये, उनका पुलिस का अपना अपना वेबसाइट होती है, महाराष्ट्र स्टेट वुमेन कमीशन को आप लिख सकते हो, वो भी आपको बुलाते हैं, या फिर प्रोटेक्शन ऑफिसर्स रखे हैं वुमेन एंड चाइल्ड मिनिस्ट्री, हर डिस्ट्रिक्ट में कुछ प्रोटेक्शन ऑफिसर्स हैं, उनको संरक्षण अधिकार, उनको DIR डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट वो फाइल करते हैं, वो डायरेक्ट कोर्ट में भी आपका केस ले जा सकते हैं, और वहां से केस कौन चलाता है तो डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी चलाती है, या आपके वकील भी आप रख सकते हैं, आप खुद भी कोर्ट में जाके फाइल कर सकते हो। एक वुमेन को अधिकार है कि आप वो डायरेक्टली फैमिली कोर्ट जाए, और वो ये भी अधिकार है कि वो मैजिस्ट्रेट कोर्ट में अपना डोमेस्टिक वायलेंस केस भी फाइल करे। तो ये सारे अधिकार दिए, सिर्फ उसका इस्तेमाल। और अभी एनजीओज हैं जो सर्विस प्रोवाइडर है, वो एनजीओज को भी आप, उनको एनजीओज थ्रू भी आप जा सकते हो, तो आपको काफी यंत्रणा दी है। अभी ये तो हुआ आपको केस में कौन डाल सकता है, किसके खिलाफ डाल सकता है और आप कैसे जा सकते हो, और बात आपको इसमें मिलता क्या है। जब आप डोमेस्टिक वायलेंस केस डालने का सोचे तो आपको उसमें मिलेगा क्या? तो आपको इसमें डिवोर्स नहीं मिलेगा। ओके, एक बात ध्यान में रखिए कि डोमेस्टिक वायलेंस का आपका केस डालते हैं तो डोमेस्टिक वायलेंस का पूरा ऑब्जेक्टिव है कि आपका प्रोटेक्शन हो डोमेस्टिक वायलेंस से, ना कि आपका केस डिवोर्स में एंड हो। डिवोर्स के लिए आपको अलग से सिविल लॉज है, अपने अपने रिलीजन के अनुसार वो अलग से फैमिली कोर्ट्स में और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आप केस डालना है। तो डोमेस्टिक वायलेंस का केस आपका कभी बोलते हैं कि आप डोमेस्टिक वायलेंस का डालोगे तो आपको डिवोर्स हो जाएगा, लेकिन डोमेस्टिक वायलेंस का केस डिवोर्स में नहीं एंड होता है। तो किस में एंड होता है? उसमें आपको देखना है कि 18, 19, 20, 21, 22 यही सेक्शन है, मतलब कि आपको घरेलू हिंसाचार, अगर आप एक घर में भी रहते हो तो आप डाल सकते हो, तो आपको घरेलू हिंसाचार से आपको संरक्षण मिलेगा। दूसरा आपको मिल सकता है अगर आपको घर से बाहर निकाला जा रहा है, आपके घर नाम का घर है नहीं है ये आपको नहीं देखना है, लेकिन आपको दूसरा घर नहीं है, पेरेंट्स आपको एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं और आपके पास दूसरा घर है नहीं, तो आप कोर्ट में जाके आपको ऑर्डर मिलता है उसको कि आपको घर से ना निकाला जाए। आपका स्त्रीधन लिया जा रहा है, आपके बैंक का सब अकाउंट में का जो पैसा है वो लिया जा रहा है, आप अकाउंट भी उसमें से सील करवा सकते हो। तो ये काफी सारी चीजें हैं जो आप उसमें कर सकते हैं। उसके बाद आप आर्थिक मतलब आपको मेंटेनेंस मिल सकता है, अगर आपको खर्चा पानी नहीं मिल रहा है, बच्चों की ये पढ़ाई के लिए ये मिल नहीं रहा है, तो आप उसके लिए केस डाल सकते हो। लेकिन अगर आप खुद पढ़ी लिखी हो और आप कमा रही हो तो आप खर्चा पानी मांगते वक्त आपको ये देखना चाहिए कि आपके पति और आपके कमाई में कितना फर्क है,
तो ही आपको मिलेगा, नहीं तो आपको नहीं मिलेगा। अगर बहुत ज्यादा फर्क है तो ही आपको मिलेगा, नहीं तो आप कमा रहे हैं तो आपको तो बहुत से वकील लोग ये सलाह देते हैं कि आप कमाना छोड़ दो फिर आप हिंसा, तो आपने ऐसा नहीं करना है, क्योंकि हर फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस बहुत जरूरी होती है। जब हम काम करते हैं तो एक अलग तरह का मानसिक स्वातंत्र जो बोलते हैं वो हमें मिलता है। तो काम करना बहुत जरूरी है हर महिलाओं के लिए, और मुझे तो लगता है कि हर महिला जो आज काम कर रही है उसको अप्रिशिएट करना चाहिए, क्योंकि इतना सारा करके वो फिर काम करती। और थ्री बहुत कम महिला हमारे यहाँ की संगठित क्षेत्र में है, ज्यादा करती है हमारे यहाँ। तो एनीवे, तो घरेलू हिंसाचार में आपको ये भी मिलेगा, आपके बच्चों को कोई ले जा रहा है तो आपका बच्चा भी आपको साथ नहीं ले जाए, ऐसा भी आपको उसमें अधिकार मिल सकता है। आपका स्त्रीधन वापस दे, ऐसा भी आपको उसमें मिल सकता है। तो ये सब आपका घरेलू हिंसाचार के बारे में है जिस मैंने आपको जानकारी दी। और अगर आपको ज्यादा जानकारी चाहिए तो बाद में जो क्वेश्चन आवर सेशन है हम उसमें आपको क्वेश्चन लेंगे। और कहाँ फाइल कर सकती है, तो कहीं भी फाइल कर, आप जहाँ काम कर रही है उस कोर्ट में फाइल कर सकते हैं, आप जहाँ पेरेंट्स के साथ रह रही है वहां भी फाइल कर सकते हैं, आपकी जहाँ शादी हुई है वहीं भी फाइल कर सकते हैं। तो काफी अधिकार इसमें दिए गए हैं। एनीवे, ये थे प्रोटेक्शन ऑफ वुमेन फ्रॉम डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के बारे में आपको बताया। तो अभी हम लोग चलते हैं थोड़ा प्रॉपर्टी एक्ट के बारे में। जैसे मुझे बताया गया विल प्रॉपर्टी एक्ट क्या होता है, तो मैंने आपको बोला कि डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट में जो बोला है कि मेंटेनेंस का अधिकार दिया है, मतलब खर्चा पानी। अगर बहुत सी जो और महिलाएं हमारी इंडिया में, उनको काफी सारी गलत फहमियां हैं। पहली गलत फहमी उनको ये है कि जब पति है जिंदा तो अगर कुछ हम लोग लेते हैं डिवोर्स तो आधा आधा हमको उनका ये मिल जाएगा प्रॉपर्टी। ऐसा नहीं है इंडिया में, भारत में गोवा स्टेट छोड़ के हमें सिर्फ पति के घर में रहने का अधिकार है, उनसे खर्चा पानी लेने का अधिकार है। हाँ, उनके डेथ के बाद अगर वी डाई तो उनके बाद डेथ के बाद हमें उनके प्रॉपर्टी में हिस्सा मिल सकता है। तो अगर उनका आप ये कोशिश करें बहुत सी महिलाओं को में कि आपकी जो सैलरी आती है आपका जो पैसा है उससे आप अपना खुद का घर नाम से बनवाएं, क्योंकि नॉमिनी इज ओनली अ होल्डर होता है, केयर टेकर होता है। नॉमिनी डालना बहुत जरूरी है, लेकिन उससे भी जरूरी है कि आप अपने नाम का ले, को ओनर ले, फर्स्ट नेम है सेकंड नेम है वो उसका कुछ ना देखे, लेकिन को ओनर रहे या खुद के नाम का कोई घर बनाए। अधिकांश मैंने मुंबई में देखा है जहाँ घर की बड़ी समस्या है, वहां बहुत सी महिलाएं जो एक काफी ऊंचे लेवल पे भी काम करती है उनका अपने नाम से कुछ नहीं है। तो जब शादी अच्छी चल रही है या पिता का सहारा है, बहन अच्छे से घर में, भाई के साथ रिलेशन अच्छा है, तो सब अच्छा होता है, लेकिन जिस दिन खराब हो जाता है उनका रहने का ठिकाना नहीं रहता है। तो ये सब बात भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए। घर अपने नाम का होना बहुत जरूरी है, लेकिन बहुत मुश्किल भी है मैं जानती हूँ, लेकिन हमें अधिकार दिया गया है फिर प्रॉपर्टी राइट्स में डालने का। तो हम घरेलू हिंसाचार में भी डाल सकते हैं कि हमको इस घर से ना निकाले, लेकिन पर से वो घर आपके नाम पे होगा नहीं। तो अगर आप विल, अगर आपको ये भी है कि आप सीनियर सिटीजन हैं और यार आपको लगता है कि आपने विल बना लेनी चाहिए, तो अपनी संपत्ति पे आपका पूरा अधिकार है। तो विल बनाना बड़ा आसान है, विल कभी वर्बल नहीं होती है, विल इज अ रिटन इंस्ट्रूमेंट, तो उसको सादे पेपर भी आप लिख सकते हो। सब महिलाओं ने विल बनानी चाहिए, किस डेट पे बनाई है, कब तक ये विल रहेगी, इसका भी उसमें जिक्र करना चाहिए। उस विल में ये लिखना चाहिए आपके पास असेट क्या क्या है, मूवेबल क्या है, इमूवेबल क्या है, और फिर आपको किसको वारसदार बोलते हैं, जिसको किसको देना है आप, तो उसको भी नाम जिक्र आना चाहिए। फिर विल में आप अपने हैंडराइटिंग में लिखे तो बहुत बढ़िया है, और आपका कितने गहने हैं क्या है वो भी सब लिखना चाहिए। उसमें एग्जीक्यूटर भी आप रख सकते हो, जो जिसको बेनिफिशियरी नहीं, मतलब जिसके नाम पे आप कुछ दे नहीं लियो, कि ऐसा एग्जीक्यूटर भी उसमें आपकी फला फला व्यक्ति के सामने वो पढ़ी जाए, वो करेगा सब, उसका एग्जीक्यूटर रख सकते हो उसमें। और विल कौन बना सकता है, जो लुनेटिक नहीं है, जो 18 साल के ऊपर है उसका विल ही ग्राह्य तैयार रहता है। और उस विल को किसने साइन करने चाहिए, दो विटनेसेस चाहिए, दो विटनेस होना जरूरी है जो लुनेटिक नहीं है और अबव 18 एज। सो ये दो विटनेसेस बहुत जरूरी है जब आप विल करते हो, और विल को सेफ जगह आपने रख देना चाहिए। विल का रजिस्ट्रेशन भी उसके अपने अलग ही फायदे है, लेकिन जरूरी नहीं कि आप विल को रजिस्टर करें, लेकिन अगर आप रजिस्टर करते हैं तो ये सबसे अच्छा फुल प्रूफ हो जाता है। तो आपकी मैं सलाह दूंगी वकील के नाते कि आप उसको रजिस्टर करवाएं।
तो ये तो हुई, और विल का कैसा होता है, प्रॉपर्टी राइट्स में कैसा होता है कि हमें अपने हस्बैंड के राइट्स प्रॉपर्टी में हिस्सा नहीं है, लेकिन अगर आपके नाम का घर है तो आपको कोई बाहर नहीं निकाल सकता है, और आपके नाम का नहीं है, सास ससुर के नाम का भी आप घर में रह रहे हैं, तो कोई भी महिला जिस घर में रहती है कोई भी कोर्ट उसको उस घर से नहीं निकालता है। आपको केस डालनी है, बताना है कि मेरे नाम का तो ये घर नहीं है लेकिन मैं इधर पहले से रह रही हूँ, मैं एक विधवा हूँ, या मैं ननंद हूँ, या मैं जो मैं बहन हूँ, और या मैं पत्नी हूँ जो सास ससुर के घर में रह रही हूँ उस पति के नाम का, फिर भी आपको उस घर में से नहीं निकाला जाएगा। या सास बोल सकती है कि मैं अभी विधवा हूँ फिर भी मेरे नाम का घर नहीं, मैं बेटे के साथ इतने सालों से रह रही हूँ अभी मैं घर से बाहर नहीं जा सकती है, तो भी आप उसका इसमें केस डाल सकते हैं। हमारे हमारे भारत में सीनियर सिटीजन का भी एक बहुत अच्छा कानून है, और वो उसका डेप्यूटी कलेक्टर जो है महाराष्ट्र के वो नॉमिनेटेड है, वहां आप उस केस वहां भी चला सकते हो सीनियर सिटीजन का। तो सीनियर सिटीजन के लिए भी हमारे लिए बहुत कायदे है, 125 CRPC जिसमें आप मेंटेनेंस मांग सकते हो, डोमेस्टिक वायलेंस में डाल सकते हो, और सीनियर सिटीजन एक्ट भी है उसमें भी आप डाल सकते हो। तो ये तो हुआ आपके घरेलू प्रॉपर्टी राइट्स, और अगर आपके नाम का अगर आपका कोई विल आपके नाम का है तो आप करिए, अगर जिसको विल नहीं होता है तो इफ ही ड्राइव इंटरेस्टेड बोलते हैं जिसका जो विल नहीं बनाता है, तो प्रॉपर्टी फिर हिंदू सक्सेशन एक्ट और अपने धर्म के अनुसार के जो प्रॉपर्टी कायदे है उसके अनुसार वो प्रॉपर्टी जाती है। तो हिंदू में हिंदू सक्सेशन एक्ट जिसमें बेटियों को शादीशुदा है नहीं इसका कोई सवाल नहीं होता है, उनको भी उतना ही हक है सेल्फ एक्वायर्ड और एंसेस्ट्रल बोथ प्रॉपर्टीज में दे हैव राइट। तो देते थे प्रॉपर्टी के बारे में जानकारियां। तो अभी यहाँ से चलते हैं, मैंने आपको जो केस बताया था मथुरा का था जो काफी उसमें बदलाव आया, अभी मैं आपको एक भवरी देवी का एक केस बताना चाहूंगी। एम आई ऑडिबल? हेलो यस मैम, वी कैन हियर यू। एम आई ऑडिबल? यू वेरी क्लियरली ऑडिबल। सो या ओके थैंक यू। सो नाउ आई एम मूविंग टू भवरी देवी केस। सो ये केस कब आया था, 1997 की बात है, जो 1977 में भवरी देवी का एक लैंडमार्क केस हमें मिला है। उस केस में क्या हुआ था, भवरी देवी कौन थी? सो भवरी देवी एक साथीन थी, साथीन मतलब और थी, और राजस्थान में काम करती थी चाइल्ड मैरिजेस पे, तो वो गवर्नमेंट एम्प्लॉय थी। तो चाइल्ड मैरिजेस पे काम करते वक्त वो उसने काफी गाँव में महिलाओं के साथ जो अत्याचार उसमें काम किया था, तो ऐसे करते हुए रामकर्ण गुजर नाम के एक सरपंच उस गाँव के, उनको अपनी 1.5 साल की बेटी की शादी करनी थी। तो अभी भी चाइल्ड मैरिज रैम्पेड है इंडिया में, होते हैं, तो लेकिन हमारे पास चाइल्ड मैरिज रिस्ट्रिक्ट एक्ट भी है। तो उस वक्त वो रामकरण गुजर ने उसका विरोध किया, फिर भी भवरी देवी ने अपने सारे गवर्नमेंट स्टाफ लाके, तो शादी हुई नहीं उस दिन, लेकिन शादी दूसरे दिन हो गई। अभी रामकरण गुजर और उसके जो फैमिली मेंबर्स थे उनको उसको रिवेंज उसके लेना था, तो उन्होंने क्या किया, बॉयकॉट कर दिया उसको, इमोशनल और इकोनॉमिक बॉयकॉट लाया, आर्थिक जो बॉयकॉट होता है वो गांव में उसमें लाया। तो उसका वो रिक्शा चला था वो भी बंद हुआ, वो कुम्हार का काम करते थे उसको भी बंद कर दिया गया, और फिर वो दोनों एक खेत पे काम करने लगे पति पत्नी। तो रामकरण गुजर के फैमिली मेंबर आके उसमें एक चाचा और भतीजा दोनों थे, उन्होंने आके एक दिन इसको बहुत मारा पीटा उसके हस्बैंड को, और भवरी देवी पे रेप किया। अभी भवरी देवी जानती थी क्योंकि वो काम कर चुकी थी रेप क्लॉज में, उसको मालूम था कि डिस्ट्रिक्ट में अब मुझे अभी जाके कंप्लेन करवानी पड़ेगी, लेकिन अभी ऐसा कानून नहीं है, आप कोई भी पुलिस स्टेशन आपके आपको ये देखना नहीं है अभी 2013 के बाद कि आप किस पुलिस स्टेशन में अपने जुरिसडिक्शन वाले अधिकार क्षेत्र वाले पुलिस स्टेशन में, आज आप जो भी नजदीक का पुलिस स्टेशन है वहां जाके आप अपना रिपोर्ट लिखवा सकते हो, उसको जीरो FIR बोलते हैं, और फिर वो ट्रांसफर होते हैं, FIR नहीं कर सकते। और मेडिकल भी आपको करवाना है तो आप कोई भी प्राइवेट और इसमें जा सकते हो, कोई भी आपको इंजुरीज को नहीं बोल नहीं सकता आज, वो अगर नहीं होता है तो अट्रैक्ट करता है वो पिनल कॉन्सिक्वेंसेस, ये बात भी आपको ध्यान में रखनी चाहिए। तो भवरी देवी जो डिस्ट्रिक्ट में गई, जब शाम का समय था कोर्ट बंद हो चुका था, और तब मैजिस्ट्रियल रिक्वेस्ट लगती थी मेडिकल करवाने के लिए, अभी ऐसा कुछ नहीं है कि अगर एक्सीडेंट भी हो और आपके साथ कुछ भी हो तो आपको मैजिस्ट्रेट के पास जाके आपको नहीं लाना है, आपको वैसे ही FIR करने का पूरा हक है और आपका FIR नोट किया जाएगा। तो उस वक्त उसको रहना पड़ा, और भवरी देवी को उसी तरह लहंगे में और उसके पति को पूरे उसका ब्लड स्टेन था वैसे ही रहना पड़ा,
क्योंकि भंवरी देवी जानती थी कि अगर वो कुछ बॉडी वॉश वगैरह कुछ भी अगर बदलती है तो बहुत से जो एविडेंस है वो चले जाएंगे। आपको भी एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि अगर कोई लड़की के साथ बलात्कार होता है या किसी बच्चे के साथ बलात्कार होता है, सेक्सुअल असॉल्ट होता है, तो उसको 24 घंटे में उसका मेडिकल होना चाहिए और उसको नहाना नहीं है और वो कपड़े भी देने पड़ते हैं। ये बात आपने सबने ध्यान में रखनी चाहिए। तो जब भंवरी देवी तो उसको अपना लहंगा देना पड़ा, जब FIR हुआ, मेडिकल हुआ, उसको अपना लहंगा और उसने अपने पति का जो टर्बन होता है सर पे जो ब्लड स्टेन था तो वो पहन के रखा। फिर इस तरह से ये सब जो केस है, विशाखा नाम का एक NGO, विशाखा वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान इस केस को बोलते हैं, तो विशाखा और अदर जो NGOs होते हैं तो उन्होंने इस केस को बढ़ा लिया, सुप्रीम कोर्ट में PIL डाला। सुप्रीम कोर्ट ने तब एक लैंडमार्क डिसीजन दिया, तब कोई कानून नहीं था जिसके लिए दिया था, तो सुप्रीम कोर्ट ने CEDAW फायदा CEDAW के आधार पे, CEDAW क्या है, कन्वेंशन ऑफ एलिमिनेशन ऑफ ऑल फॉर्म ऑफ डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट वेमेन, ये हमने कन्वेंशन रेटिफाई किया इंटरनेशनल इंडिया ने, तो अगर कोई भी कानून में कोई भी नहीं है तो उसका सहारा लेके भी जजमेंट दिया जा सकता है। तो इस तरह से वो जजमेंट हुआ और फिर कहा गया कि हर एम्प्लॉय जो विमेन एम्प्लॉय है वो पुलिस स्टेशन में जाना, उसके लिए वो जा सकती है लेकिन पुलिस स्टेशन में जाना थोड़ा उसको हार्डशिप होती है, तो एक कमेटी होनी चाहिए हर एम्प्लॉयमेंट के पास, एम्प्लॉयर की ड्यूटी होती है वो, उसको इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी कहा जाता है, जहां वो जो लैंगिक अत्याचार तुम पे हुआ है तो उसके बारे में आप बता सकती हो। तो ये जो 1997 हुआ, लेकिन 2013 में हमको ये कायदा मिला, उसका बोलते हैं सेक्सुअल हरासमेंट एट वर्कप्लेस प्रिवेंशन प्रोहिबिशन एंड रिड्रेसल एक्ट। तो इस कानून के तहत उसमें दो कमेटियाज हैं, एक इंटरनल कंप्लेंट कमेटी और एक लोकल कंप्लेंट कमेटी। अगर आपकी एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयर्स की ड्यूटी है, अगर एम्प्लॉई 10 से महिला और पुरुष 10 से ज्यादा है तो आपको इंटरनल कंप्लेंट कमेटी ही स्थापित करनी है, और 10 से कम है या हाईएस्ट एम्प्लॉयर के खिलाफ अगर केस आता है तो एक लोकल कंप्लेंट कमेटी हर डिस्ट्रिक्ट में सरकार ने स्थापना की है। मैं पहले चेयरपर्सन थी लोकल कंप्लेंट डिस्ट्रिक्ट की, मेरा टेन्योर अभी मुंबई डिस्ट्रिक्ट का ओवर हो चुका है। तो एनीवे इंटरनल कंप्लेंट कमेटी में मैं जहां बहुत से वर्क प्लेसेस पे हूँ, तो इंटरनल कंप्लेंट कमेटी पे महिला आती है जिनको पुलिस स्टेशन नहीं जाना या वो पुलिस स्टेशन में भी जाना है और यहाँ भी कंप्लेन करनी है, तो यहाँ पे क्या होता है सर्विस रूल के हिसाब से चलता है। महिला बोलती है कि उसको ट्रांसफर हो, अगर वो बोलती है तो देखा वो कंप्लेंट कमेटी में एक नॉन ऑफिशियल मेंबर होता है, मैं एज ए नॉन ऑफिशियल मेंबर बाहर का मेंबर होता है, और चार मेंबर होते हैं जो उधर के ही होते हैं, जो चेयरपर्सन जो होती है वो कमिट हाईएस्ट लेवल सीनियर मोस्ट वुमेन एम्प्लॉई होती है वहां की, और अगर आपके इससे वर्क प्लेस पे नहीं है तो आप इंटरनल कंप्लेंट कमेटी को आपने जरूर जानना चाहिए कि उसमें कौन कौन मेंबर है। इसमें आप पुरुषों को भी मेंबर ले सकते हैं लेकिन मोर देन हाफ शुड बी वुमेन, सो सीनियर मोस्ट लेवल वुमेन को उसको चेयरपर्सन बनाया गया है, और एक नॉन ऑफिशियल मेंबर जैसे मैं काफी ऐसा है क्योंकि वो जो नॉन जजमेंटल होगी वो जो मेंबर होती है उसका ऐसा पूरा ऑब्जेक्टिव है उसका इंक्वायरी चलता है। अभी इंक्वायरी में आपका सिर्फ इंक्वायरी करने का नहीं है इंटरनल कमेटी के लिए, इसलिए ऐसे अवेयरनेस प्रोग्राम बहुत जरूरी है क्योंकि प्रिवेंशन जब अगर अवेयर हो विमेन तो ही उसको पता चलेगा कि हम सेक्सुअल हैरेसमेंट एट वर्कप्लेस इंटरनल कंप्लेंट कमेटी के पास हमारे पर लैंगिक अत्याचार होता है तो हम लोग इस केस में डाल सकते हैं। अभी लैंगिक अत्याचार का डेफिनेशन क्या बोला गया है, एनी अनवेलकम बिहेवियर, अस्वागतार्य कार्य जो जिसका विमेन स्वागत नहीं करती है। अगर बहुत से बार ऐसा होता है कि हमारी हमारे बॉसेस से और इसकी या किसी और से हमारी थोड़ी झड़प काम के संदर्भ में कोई ये हो जाती है आर्गुमेंट, लेकिन उसको हम सेक्सुअल हरासमेंट या लैंगिक अत्याचार नहीं बोलेंगे। अगर उसमें लैंगिकता है, अनवेलकम बिहेवियर है, मैं अगर इधर की महिलाओं को पूछूं कि आपको किसी ने सिर्फ आंखों से भी देखा तो आपको मालूम पड़ जाएगा कि फला फला ने कैसा स्वागत वाला किया है, अस्वागत जिसको हम लोग नहीं करते, वैसे तो महिला जान जाती है, एक पावरफुल इनबिल्टी मैकेनिज्म होता है। लेकिन मेरा ये कहना है कि जहां मैं आस्थापना पे हूँ, वर्क प्लेस पे हूँ, तो बहुत कम महिला केसेस डालती है। ऐसा नहीं कि महिला पे कुछ हो, उसको बहुत मोटिवेशन लगता है, उनको स्पेस देनी पड़ती है, तब कई महिला आपके बताएंगी कि हमारे साथ ऐसा हुआ है। ज्यादातर महिला प्रिफर करती है कि जॉब छोड़ दे, दूसरा जॉब ले, कोई फैमिली मेंबर्स बोलते हैं कि आप इस जॉब पे क्यों रह
रहे हो, अगर ऐसा होता है तो घर में बैठो, लड़कियों को बोला जाता है, तो ये सब बातें हैं। लेकिन ये भी जानना बहुत जरूरी कि हमारा अधिकार है कि हम इंटरनल कंप्लीट कमिटी के बारे में पूछे, हम ये पूछे कि सेक्सुअल हैरेसमेंट क्या है। तो कोई भी अनवेलकम बिहेवियर्स पे फिजिकल टच हो ना हो, आपका आपके पीछे आना और व्हाट्सएप पे भी आप स्टॉकिंग करना पे पार्टनर। अभी आजकल जो है व्हाट्सएप पे भी आप नहीं बोल रहे हैं, फिर भी आपको व्हाट्सएप पे मैसेजेस भेजना, अश्लील मैसेजेस भेजना, अश्लील वीडियो भेजना, उसको भी आपको स्टॉकिंग बोला जाएगा, वो भी सेक्सुअल हैरेसमेंट में आता है। अभी काफी केसेस मेरी अभी आ रही है जो व्हाट्सएप की है, ईमेल्स की है, तो उसमें और ऐसा भी हो गया है कि बहुत से लोगों ने अपने अपने काम की जगह पे बहुत से व्हाट्सएप ग्रुप्स डाले हैं, लेकिन उसमें कोई गाइडलाइन नहीं डाले हैं। पहले कुछ जोक्स आते तो हम लोग हंसने का स्माइली डाल देते हैं, फिर कुछ दिन बाद बोलते हैं कि कोई अश्लील मैसेज क्यों लिखा। एक हिज डिफरेंस इज व्हाट कि पहले तो उन्होंने हंसे कुछ चीज, तो आपको पहले ही उसको रोकना। कैन आई कंटिन्यू? मैम योर वॉइस इज अ लिटिल अनक्लियर, इट्स गेटिंग रेस्ट्रिक्टेड। आई मीन टू से आई थिंक योर बैंडविड्थ इज लो, सो कैन यू जस्ट वर्क ऑन योर इंटरनेट कनेक्टिविटी बिकॉज इट्स गेटिंग problem from your end, ma'am. Your voice in this session. In this, what happens according to service rule? Hello. Yeah, now it's clear. You need to come a little ahead. Then I think your connectivity is better. Yeah. Go a little bit. Okay. Yeah, ma'am. Now it's fine. Okay. No, this I think I have to put it here only. Then only it will be audible. It's audible now. Yeah, ma'am. Okay. So this was regarding sexual harassment at workplace. So every employment place, there should be a committee called as internal complaint committee, and the members should be displayed, and there should be one non-official member, and there is annual reporting. Is accountability is there to the government of this committee, how many awareness program you have taken. You can put this also as an awareness program in your annual reporting. Then how many cases you have solved, whether they have solved between 90 years. So you have to just report to the, and it's a mandatory reporting format which you have to follow. And hope if, in case we have a detail of internal complaint committee training program, I can guide you in that. So this was regarding sexual harassment at workplace. And that the person, if you file a complaint, there are different service rules for every sector. So whatever service rule or policy you are following regarding the punishment clause of the respondent, he will be warned, or he will be transfer is not a punishment. Transfer is action taken during pendency of the case. Then employment also can be seized. He can ask to be resigned. All this is according to your policy and how the case, how the gradation of offense in that. So this was all regarding sexual harassment at workplace. I was also asked to tell you about agar workplace pay maternity benefit act. So I was asked to give a list of, I think your policies must be very clear, but nowadays with the amendment coming into picture, we have a 26 weeks ka maternity benefit, Matrutva Labh Kaida, jisko hum log bolte hain. Earlier it was 12 weeks, now it is 26 weeks. Earlier it was like 6 weeks before and 6 weeks after delivery. Now according to the law, it is 8 weeks prior and 18 weeks afterwards. Even the adopted mothers can get it if she has adopted 3 months and below the baby. Then you will also, there is a work from home facility after the weeks are over. It's all paid.
It's a paid maternity leave. Then there is one more facility, CRES, like Bal Sangopan Kendra. Each should have one child care in their own institute. And you should have that child. And four times a woman will be allowed to see the child, including your break. So Maternity Benefit Act, if you go through this Google and all, and it's a very clear act, and your company and your factory must be having the policies regarding the same, which are to be followed. So this was regarding Maternity Benefit Act. I think I have covered a lot of things of at home, then regarding property, regarding maternity benefit and sexual harassment at workplace. Now, the third thing is what I want to continue is that Bhavri Devi case, which I have left. That Bhavri Devi, when Bhavri Devi was assaulted and FIR was lost. But what happened in that case was in the Supreme Court to land bank judgment we get, but in the magistrate court, where she was asked to depose, there were all men. And Bhavri Devi had lost her case in that of the rape case there because they said that the court could not believe that an uncle and nephew can be can rape the women at the same time. And also there was a delay in FIR. Thirdly, there was the judges could not believe that upper caste women can touch women of a lower caste. So these were all the verdict which was a long back. But now this whole scenarios, if you see to the court, a lot of scenarios have changed. And when we when any girl or a child is raped, there is a 164 statement of the magistrate which has been taken and which is quite an evidential piece. Also, police are quite lot trained nowadays to handle these cases. We have a child police officer designated. We have women designated to work into it. If it's not, you will have to insist on it. Even medical officer, you will have to insist for a women medical officer to do the medical. So, and even if there is no medical done, if medical goes against you, there are case laws which says that corroboration of medical is not required because a lot of that there is a passive submission. And a lot of time in POXO cases of children, there is no medical evidence because children fail after 2 years or they say that after 2 months or a time elapsed had happened and then say when they little grow up and they know, they say that, okay, that uncle did beat with me like this or this person did beat me like this. So medical is already lost. So there also medical corroboration, there are case laws wherein the case can turn into the favor of the victim. So this was all about all the laws which I was asked to cover. If I've left something, you can ask me a question, I can give you. But lately, in the High Court, just in July, this 2020, we have won a case wherein I just want to go through this case of a woman who had come to me through one program we have run, which was called Assertive Flowers. Okay, this program we had for women who were like, who have children are missing or who have lost their daughters for the as a burn victim or due to dowry. So when women had come, she was in her early 50s, and she told me that she was not speaking, but after like 4 or 5 months when she started making flower arrangements and all that with us, this was basically that they should talk about their cases. So all who ever had pending cases were the people who were doing this workshop. So she told me that she has lost a case in Session Court wherein her daughter and her grandson were murdered and the alleged accused was her husband. And he has won the case and she was not able to depose in the court properly because she was in a complete depression that time and she don't know where the husband is now and the case already has 2 years have passed. Now it's a rule of law that there's a time limit for every appeal and all that. But in this case, we tried this case in High Court. Of course, we had to convince the High Court a lot. But High Court just now given landmark judgment that any victim who has lost the case, the onus is on the courts to explain the victim, to an illiterate victim or any victim, what are her rights. It's not on the lawyers. It's not on the police station. They have their duty themselves. But it's also on the court to explain each woman what are her rights after this. Even if she loses her case, what are her rights? Which court should give? So that I think that is a very landmark thing. And the 700 plus days ka delay was condoned. So
So it's thought that she was not guided properly. So this whole sessions become very important. Like when we talk about women rights, तो ये महिलाओं के अधिकार और जिस तरह से हम लोग बात करते हैं, इसका बात करना बहुत जरूरी है. So I am happy that RCF arranged this seminar in spite of the COVID situation, and we should have it regularly. Of course, Women's Day we tend to do it on 8th March, but usually also we should have. So I think I have covered a lot of topics, and if we have a question answer session, then we can wind it up. I have 2 or 3 more cases to tell, but if we have a question answer session, then according to time I'll go. Yes, ma'am, there are a few questions in the chat box. I'll just pick up first. Can you elaborate on will and importance to women, importance of marriage registration? Now marriage in India is a very religious issue. In India, marriage, like Muslim marriage, if you take, that is called nikah, and nikah always have a nikah nama because Muslim marriage is a contract. Okay, so even if the two parties are Muslim, they will always have a nikah nama. There will be witness. So when we file cases for them, they always have a marriage nikah nama, which is void valid. Now, according to for Hindus have Hindu Marriage Act, which have 6 Buddhist also cover into it. Okay, so what happens most of the time, Hindu maybe don't have a marriage registration. See, it's a compulsory thing, but it's not still mandatory. Many times the old marriages, nowadays we register it. Okay, but earlier there was no marriage registration. Marriage registration is must. When you want, like, a lot of things there are. So marriage registration can be when you got married, within 1 month you can go to the registrar office and register. Or other thing is you can get married under the Special Marriage Act. If two people who are of different religion, suppose. Okay, if they want to get married, they don't want to change a religion. So they should marry under a specific religion. And then you have to give a notice to them. Within 1 month, you get a time, you can register it. So then your marriage become registered. Lot of time when there are marriage not registered, it becomes very difficult. Then if the marriages go haywire, to know a certain that many time it's challenged that there was no marriage only. Lot of my cases are running on that issue, whether there was a marriage or no marriage. Because many time when the women girls elope and they get married in temple, there is hardly any witness, and the witness also many time is the boy's side sometimes, and nobody turn in the court. So all young girls, everybody, I will tell you that you should register a marriage. Marriage registration is must. If you are of different religion, if you are getting married, then you register it under the Special Marriage Act. So Special Marriage Act, anybody can register. Even if you are a same religion also, you can register. If you know if you are a different religion, even if you are an NRI party. So NRI registered. NRI is also is a big issue, okay? NRI come over here, he gets married, take the daughter. Last year I got a call from a girl. She had my phone number with her. And she was saying, I'm standing in the, it was ice all over. And she said that my husband has asked me to go out of the house. I don't know what to do. So I called her, call your parents. She said the parents are alone. I don't think they will be able to help me right now. She didn't have any relatives. She was not aware of her passport number also. So I told her I had a domestic violence of that country cell number. I gave her that number. Fortunately for her, they came and they put her inside and they asked the guy to be out of the house. It worked for her. But if you are in an NRI marriage, you have to see that your passport is with you. You are aware of that person. Okay. And you should, now we have embassy where you should register your NRI marriage. Okay. So you have to tell the embassy that this is an NRI marriage. You have to register it. Nowadays we have that provision. So the NRI marriage.
yeah. So, so that question I missed. What was that question? Somebody had just To repeat the same question or move to the next one? You just read it so that everybody can know which question I'm answering. Okay, so the first one was, can you elaborate on will and importance to women, importance of marriage registration? Yeah. The next. So I went for marriage bill. Will, just let me finish will ka thing. Okay, so will, I told you every woman should do a will. At a particular age, it's better. You have to deal. Will is an instrument bearing my property, I have my rights. So whatever is in my property to whom I have to give, it's my right. सो मृत्यु पत्र करना बहुत ही जरूरी है. उसमें आपको देखना है कि आपकी कौन से एसेट है, आपको किसको देना है. उसमें डेट लिखना बहुत जरूरी है. सादे कागज पे आप लिख सकते हो, जरूरी नहीं आप स्टैम्प पेपर पे लिखो. लेकिन इसमें दो विटनेस होना बहुत जरूरी है, उनका सिग्नेचर होना बहुत जरूरी है. और आपको इसको रजिस्टर करना अनिवार्य नहीं है, लेकिन आप रजिस्टर करें तो आपका एक फुल प्रूफ हो जाता है. आप इसको बदल भी सकते हो, लेकिन आपको फिर वो डेट लिखना है, दिस इज माय लास्ट विल नाउ. ओके, इसमें एग्जीक्यूटर भी आप रख सकते हो किसके द्वारा ये बिल खोली जाएगी, तो फिर हाईकोर्ट में प्रोबेट डाल के उसका कर सकते हो. लेकिन बिल को सिंपल है, बिल यू शुड बी रिटन दैट दिस इज द डेट, आई एम सो एंड सो, विदाउट फ्रॉड, विदाउट इन्फ्लुएंस, विदाउट प्रेशर, मैं ये कर रही हूँ, मेरे ये एसेट है, ये स्त्रीधन है, ये ज्वेलरी है, मुझे किस किस को देना है, मेरे अकाउंट कितने हैं पहले हम. लेकिन बिल बनाना तो बहुत दूर की बात है. इंडियन वुमेन को ये भी नहीं मालूम है कि उनके उनके जो सैलरी कर रही है तो उनके अकाउंट में कितना है, कौन सा अकाउंट वो ऑपरेट कर रही है. वो वर्क कर रही है, सैलरी कमा रही है, लेकिन ऑपरेशन आधा भाई कर रहा है या पति कर रहा है या पिता कर रहा है. दिस इज माई ऑब्जर्वेशन. यू गाइज मस्ट बी स्मार्ट इनफ टू योर हैंडलिंग योर अकाउंट्स. आई एम नॉट सेइंग दैट, बट मोस्ट ऑफ द वुमेन आई एम सेइंग जनरल, दे आर नॉट अवेयर ऑल्सो दैट इन फादर्स, इफ यू आर अ हिंदू एंड इवन इन मुस्लिम्स, even all property rights run as and the religious way. So in Hindus, it you have all rights in your father's acquired property as well as self-acquired as well as ancestral property. Hindu Succession Act have changed. It's not relevant whether you are married or unmarried. If you are divorcee, if you are widow, you have all right to come to your parents' house and stay and ask for your rights. Okay? Yes. The next question is whether work from home option is available under Maternity Act after all her leaves get utilized. Yes. Yeah, there's a provision of work from home after your maternity leave. So you should apply to it. But what was the policy when you signed it? But according to Act, you can demand it and have it. Hello, madam. Yes. Madam, is this a recent amendment in maternity? Yes. Yes. Okay. Even if we don't have the company policy, can woman employee claim for work from home option under the statutory provision? Yes. It's a law of the country. Okay. But if you have that policy and they have signed already that policy, because it's understandable when they signed the policy, they were knowing the policy. Okay. But then you can include work from home, seeing the case wise. You should go case wise. Okay. Now most of the IT company now in the COVID situations have given it till September. Yeah, the my next. It depend on your work, no? Yes. So during pregnancy also, can woman employee in the COVID situation claim for work from home option? Even if she is having a leave in her. No. That is a complete different issue. I am talking. We are under Maternity Benefit Act. Okay. No. Work from home after the maternity leave is over. Yeah, that I understood. But this. But then it's a company policy. If they in the COVID situation, it's a company's policy how they are asking. Okay. In the COVID situation right now, most of the companies where the work is not meant, they are allowing it. No. Okay, but some sector, some employees should come. There is a rotation. Some of them are doing rotation. Okay, thank you, madam. It's a maternity benefit act I was talking about. Madam, can you just highlight what are the recent amendments under maternity benefit act? Yeah, earlier it was 12 week. Now it is a 26 week thing. Okay, if you work, okay, and now 18 before delivery 8 and after delivery 18 weeks.
Okay. If you have, but this is for two children. If you are third child, then 6 weeks earlier, 6 weeks afterwards. Okay. Third child ke liye it is same, 6 weeks and 6 weeks. Okay. If you are adopting, then 3 months the baby is adopted, you have. And for surrogacy? Surrogacy also, there are the same way where you are commissioning women, you say, no? Okay. So the laws will be the same. And maternity benefit is very simple. You can just, I'll send you the entire act on it. Okay, madam. There are the pointers are very clear, but it is, you should include in your policy. What is your policy? Yes, madam. But you can not contradict the law. That's what I'm saying. Yes, yes. And okay. Go according to your case. How's the work of that woman, whatever she's doing? Definitely. Depending on the nature of work. Nature of work is very important. Yes. Okay. Thank you, madam. The next question is, can you elaborate on child care leave? Sorry? Can you elaborate on child care leave? So child care leave under the maternity benefit only you get. Otherwise, it's your policy. How many holidays you get? Central government ka, what is this? If you are an employee, which service rule you follow? Child care, there are crutches or the Bal Sankopan, that Kendra should be, child care should be, all should demand that the crutches, the child care center should be at your workplace. You are allowed to visit even the maternity thing for this. See, breastfeeding and all, we have all acts. But if you, the, that is the demand of the thing, you should ask for a child care center at your workplace, no? First of all. And you should be satisfied with that child care center. That is allowed. Now, as per child care, so maternity benefit, I told you this much. So in case whatever holidays are there, that is up to you and then the company and the policy, the factory and the policy. There is no child care act like that. Okay. We have a maternity benefit act, which is for a child care. Hello. Yeah, ma'am. Am I audible? Ma'am, am I audible? Yeah. Yeah, Larissa, will you address the next query? Question? Ma'am, 1 minute. There are two queries. Ma'am, the next query is... मैम अगर हस्बैंड के नाम पे घर हो या हस्बैंड कोई नई प्रॉपर्टी खरीदता है तो वाइफ के अलावा वो किसी और का को नॉमिनी कर सकते हैं क्या? Active question actually, because it will depend who has invested in that house. अगर आप पैसा डाल रहे हो और आप हाउसवाइफ भी हो तो आपको पूरा हक है बोलने का, because you have spent all your years for that house. To have your name, but if it's wife, if this husband's money all together, he has a right to have a nominee, somebody else. But as a wife, your name, you have a right to ask him that your name should be put since you are a wife. डाल तो कोई भी कितने भी लोगों को सकता है. Ma'am, I will just again come back to the Maternity Benefit Act. As you mentioned that after you exhaust a maternity leave, the work from home can be extended till what period the child's age is there? Or how does it go about? See, work from home have, see, elaboration is like you have to have your company policy. See, I think maternity benefit pay, I will give you a complete, because I'll have to discuss the policy with your whatever now workplace, what are their policy, because I don't have right now the policy in my hand. Okay, ma'am. Otherwise, I would have given you pointers. Okay. Why don't you all read in the policies what is there? Because if I had in front, I would have read it and told you. Okay. And another question is, is it important to have a joint account? Is it favorable? See,
joint account, yes, is of course that when if something happens to you, that person can withdraw. It depends on the, it's very subjective again. So it husband's name, if it's there, you should always have a joint account with your husband. If you are earning, you should have, because when the condition is good and everything is proper, it is all good. But when it's went haywire, joint account may be harmful or may be useful also. So it's very subjective. It's very subjective. I can't say whether it's harmful or whether it will be useful. It is the nature of your relationship. But always husband wife should have a joint account, so anybody can operate in that. Okay. Ma'am, can you elaborate on the procedure to change the nominee in the society share? You have to nominee share certificate, right? Yeah, ma'am. Or relationship flat transfer. No, I didn't get your question. The last thing. Can you tell us the procedure to change the nominee in the society share? No, nominee means, first of all, if you have your name in the share certificate, first you have to see whether your name is there in the share certificate. Okay. If your name is there in the share certificate, okay, then you can put your any nominee. And you have to just write to the society. It is at the society level only, or do we have to have an affidavit or go to the court of law? No. You can just write to the society. Okay. Write to the society. See, all society, now here also, all society will depend whether it's a collector land, not land, how it's operationable. It will, again, this is very subjective. But it's nominee, you should write a letter first to that I am a shareholder. Okay, you should have a share certificate in your name first. Then only you can change the nominee. Mm-hmm. If you don't have the share certificate in your name, how will you change the nominee? Okay. There is another query, ma'am. After divorce, how does the child position is decided by the court? Is there any chance that the father can get the position of a boy who is above 5 years old? Yes. See, there's no age and all operational in court. Okay. Not in any laws, even in Muslim laws. How it works in court is, court see who is the fit parent. Now, supposing the mother, the child was always with the father and she was working somewhere else. Okay, she was working somewhere else and child was always with the father, and then something went wrong with both the parties, and the father approaches the court to give me the custody, but the physical position is with the father. Okay, so father can get the custodial right. Okay. It's not that nowadays even smaller children can, but everything comes, whoever is the fit person to take the custody, court will decide. And mostly till then, till the case is decided, whoever had the physical position of the child, the court doesn't allow that the physical position to be taken over. Okay, ma'am, there is another query that agar husband ke naam pe ghar ho ya husband koi nayi property khareedta hai, to wife ke alawa wo kisi aur ko nominee kar sakta hai kya? I answered this question. Yeah, sorry. It's like, yeah, if you have, it's his money, he is going to nominee, he can do it. But you have all right to say that, to include myself, yourself. Husband may not, we have only right after his death in this property. We have a residential right and a maintenance right, not a property right. And most of the women think ki abhi shaadi hogi to uska half property mera ho gaya. Nahi, agar aapke naam pe hai to aapka ho gaya, agar aapke naam pe nahi hai to aapka nahi hua per se. There is another query. If a husband has owned a house before marriage, does a working wife have a right in it after the divorce? She, after the divorce, no, but during the tenure, she can reside in that house, but she can always claim that she has given so much for the house. If she has invested in that house financially and emotionally, her children are raised in that. So she can claim, but it will depend on the case, but mostly she should within that span till she get divorced, she should include her name in that house. If it's a single property, they can make it joint so that you have a claim in that house.
मेनी टाइम्स वुमेन इन्वेस्ट इन द हाउस और ये देखते नहीं कि उनके नाम पे घर हुआ है या नहीं, विच इज वेरी रॉन्ग पोजिशन. इवन इन 7-12 जो बोलते हैं जैसे फील्ड में वगैरह, पर्स ही नहीं होगा आपका नाम, आपको जाके उसका ज्वाइन करना है. So if you have money and you are investing, you see that your name is included in the property. Okay. Ma'am, is it possible for you to provide us with a handout which consists of all the women rights or laws so that we can circulate it to our women employees and to our family members? And along with that, it would be requested if you can. There are so many issues for women rights in this. I just covered something, whatever topics you gave me. Okay. And there are so many laws. Okay. I have covered not also with 1/4 also I'll say, but I've tried to cover some criminal law, which are like provisions which are necessary in today's scenario. Cybercrime also I have not covered. Mm-hmm. So, it's very difficult. You can have, you know, this seminar like this on different topics. Okay. That would be ideal, ma'am, because having your this kind of valuable time also is quite a big thing from you, because you've been quite busy and you accepted our invitation. It was really nice. But what I feel is, if you can just highlight on which areas our women employees need to be educated, that as you mentioned about cyber crime, or maybe any other area or any insight you would like to, we would surely conduct a complete webinar on that, because today you just gave an overview of different areas which every woman needs to know about. So if anybody has any other query, they are most welcome to actually unmute your mics and you can ask them rather than putting in the chat box. Yeah, you can ask me directly also now. Even Muslim women rights is a complete different issue, because their rights run through the religious thing. Okay, that's a complete different for others. They also have a right, Muslim women, to file under Domestic Violence Act. Even after divorce, they have an act, okay, MW. So it's very different. For Muslim women also, there can be a complete different session. Ma'am, again, there's a query about the Maternity Benefit Act, but you have already mentioned that it is... Yeah, I have to see your policy also. Yeah. Okay, your policy will must be better than the law. Who knows? And I will say something, your policy will be having more. How you know, no? Therefore, I'm not. So your policy must be having more. Right. So I need to see your policy. Yeah, we will share the policy with you. And yeah, then we can disseminate the information. Yeah. We should have done that before this, but we were just covering the main points, no? Okay. Even in sexual harassment, many have the policy of right from the interview also. Interview, who should take up a girl? What questions should be asked? Many factories have this. Mm-hmm. Okay, so all policies, it depend on policy. So first of all, you should disseminate. You should give all the policies whenever a person comes to work over at your place. You should have that policy. In this policy, what is your policy about that act? And then we can, according to their demand, we can change it. Or we can elaborate. Okay, ma'am. So I think ma'am, a lot of companies, I was involved in the policy drafting also. Okay. With the law, yeah, we cannot contradict the law. Mm-hmm. But with that law, what additional we can give and how at our work we can benefit. That should be the aim. Okay, ma'am. So, ma'am will share with us of the Maternity Benefit Act and along with that, we will share our policy with them. So, we will be in a better position to understand what is the law requirement and how far we as an organization are providing to our employees. So that do you have a legal department? Legal department you must be having, no? Yeah, ma'am. We have everything. Yeah, so, I can coordinate with your legal department with this. Yeah. Okay, ma'am. So, if there are no queries, we can come to the end of the session. So there is one more query now. It just came in right now. Then, how many days before can a woman take the official leave before delivery? I think it's 8 weeks. You depend that now it is 26 week complete. You can, but again now it's a policy. See, 8-18 is the ideal ratio. Okay, 6 weeks. Earlier it was 6 weeks, 6 weeks. Okay, ma'am. Earlier it was 6 weeks, 6 weeks. Now it is 8-18.
Okay. Thank you, ma'am. If anybody has any query, please put in the chat box or we can close the session for as of now. If anybody has any query, you can put this your questions or queries in the chat box, or you can also unmute your mic and ask the query. Okay. So there's nothing coming up from the participants. This has been a very and I'm sure with this awareness session there will be a lot of queries probably which will come down later on in all our women employees or the participants who have viewed this program. So surely we will have such kind of informative programs in the coming days also. So because there are a lot of amendments and a lot of developments which happen towards the upliftment and empowerment of women, and sometimes we are not aware. So that is that's what we look forward for, making our women employees aware of their rights and the amendments in the legal laws. So thank you, madam, for all your time and all your queries which you have solved patiently. There's another query that can you just highlight on the ancestral property a little before we end the session? Okay. One is self-acquired, meaning what you are earning now is a self-acquired. ओके जो आप कमा रहे हो अभी स्वकष्ट अर्जित जो सेल्फ एक्वायर्ड होता है और जो आपके ग्रैंडफादर उनसे आ रही है उसको एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी कहते हैं. ओके फाइन आई थिंक वी कैन हैव एन एलाबोरेशन ऑन दिस बिकॉज़ दिस इटसेल्फ इज अ वेरी बिग टॉपिक अबाउट इट्स अ वेरी बिग टॉपिक इट्स अ वे बट वी हैव राइट्स हिंदू सक्सेशन एक्ट हैव गिवन राइट्स नाउ फॉर ऑल गर्ल्स. Earlier it was girls ko hak nahi hai and they are married and they don't have right. This is all nonsense. Okay. Since 2005 we have a right in our ancestral property, and also there are case laws where we have right in ancestral property also now. Self acquired by the father, it was always there. Okay. Okay, ma'am. Yeah. So thank you very much, and thank you to all the participants for participating in this awareness program. And sure, this has been very useful and informative to all of us. And Kute madam, thank you for your time and the effort you've taken in facilitating our women employees. Thank you so much. Thank you so much for inviting. It was lovely connecting to all the women. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Okay. Yeah. Bye. Thanks, Larissa. Yeah. Thank you. Thank you, Rupali. Thanks. Thank you.